पंडित जी देखो गाड़ी को जी हाल हुआ है जी, देखो कहाँ से चूती है, देखो ऐसे चू रही है। देखो बैठ के गाड़ी चलाओ जी, देखो जी जी यहाँ जी सब भीगी पड़ी है जी, देखो जी जहाँ पानी निचुर रहा हुआ है। और देखो हम और पूरे फुल भीग जाते हैं जी, कमर से नीचे नीचे तक। ये देखो देखो जी पानी ऐसे जहाँ से टपक रहा हुआ है। देखो देखो पंडित जी, एक बार पंडित जी आप सेठ जी से कह के जी तो काम करवाए दो, कम से कम भीगे तो ना। बहुत दिक्कत होती है, आज 7-8 दिन से परमानेंट भीज रहे हैं।